what page? All projects level page. In this page, we are able to see the projects that we have created. Okay, and guys, one more thing, very important, don't create any project by your name. You have to create modules by your name. If you start creating project by your names, then it will take lot of storage. Okay, and then we will start lacking out of storage. Because of that, this platform will run slow. If so many of, like, see, 50 students have created project, individual projects. So see, 50 projects are going on. In for all those 50 projects, so many NLPs, so many other section will get loaded. So that it will take lot of storage, and automatically this platform will run slow. Okay, so to avoid this thing, that's why I have told you to create modules by your names. Never ever create projects by your names. Okay, we are not creating project, we are working in one project, that is API project. Okay, so all of you have to create project, not all of you have to create modules by your names, not project. Okay, so whoever has created it's okay, it's fine. Okay, but from next time, please remember this thing. Okay, now just we have to create a project. How to create a project? It is very simple, but we don't have to create any project. We got to know how to create it. Okay, then users and roles, we already discussed that we can add users and we can decide their roles according to their privileges. What are privileges in Fireflink? Super admin, admin, and user. Three privileges we have in Fireflink. Okay, two super admins can be added in one project. Okay, and n number of admins and n number of users can be added in one project according to the size of the application, according to the size of the or complexity of the project, users will get added. Okay, so now admin will add another admin. Admin can add another user, but users can't add admin, or admin can't add super admin. There is a kind of hierarchy that is going on. Okay, super admin, admin, and then user. Okay, so we can decide roles for users because super admin and admin have already access by default, have already full access by default. Okay, so we can decide roles for users. Okay, whatever the roles you like to give to users, you can give. Now, after creating an end project, we will check in which, like, basically we are checking in which license we have to work. Okay, first of all, we are working in what is our license type? Our license type is C professional, and our license plan is Salesforce, which means we can do whatever we want. Okay, so this is the license type. Okay, this is license part. In this license, our license type is C professional, which means we can do whatever we want. We can add n number of users, everything we can do. Our license plan is Salesforce, which means, like, we can have license plan is Salesforce means we can work for web services, web, mobile, web and mobile, whatever we want, we can work. License type is C professional, and license plan is Salesforce, and this is our license name, A4QNOFFACAD A4. All of us have to work in this particular license. Okay, and now one more thing, guys, maybe for some of you this the license is not showing. Okay, audible is see, guys, one more thing, this is the license in which all of us have to work, that is QNOFFACAD A4. Okay, now some of you are facing one problem that, sir, license is not showing, license, this license is blank, it is not showing. So maybe you have not selected the radio button. Okay, just because I have so many licenses here, okay, that's why I can't switch. I can switch to any license. Okay, so see, just click on this radio button and make it what, just save changes or change it, something like that. Okay, just click on a radio button. If it is not selected, the license in which you have to work, if it is not selected, then select the radio button and then refresh it. If here it is showing blank, then refresh it and then sign in and then start working. Okay, so these can be problems, and these can be, like, those can be problems, and this can be solution for this problem. Okay, now I'll come back to my projects. Okay, and I will go to my project which I have created. Okay, that is API projects.
So all of us have to work on this project. We don't have to create any individual project. Okay. We never ever have to create project by our name. We have to create modules by our name. So the moment I click on this API project, I am navigating to test development page. Okay. Why I'm navigating to test development page? Because obviously if I want to work any project, the basic thing that I need to do is to create modules first. Okay. So here I am creating modules. How I am creating? I am creating modules by my names, and then I'm adding submodules. I have added two submodules, that is Pet Store and GitHub. Okay. Pet Store. In Pet Store, I have added one automation script. Okay. The moment I added one automation script, see how this is the script that I have added: post, get, put, delete. Now let me go to web services. Okay. Now let me go to web services. Okay. See web services. We want, you can see again, we can add one or more steps. Okay. But we have added here in Pet Store, you can see if I click on any request, we just have to give the details just like we were giving in Postman. Okay, here obviously I have to give create pet, then post, then URI, proper URI, first URL and then last URN, that is endpoints. Okay, so after giving this body type raw JSON, and this is the body that we have to pass. Okay, and then we have to save, and then we have to, after clicking on send button, we have to save it as step. Okay. After saving it, what we have to do again, we have to add another request. How we will add again, we will, or else we can click on save and continue, or we will click on web services. Okay. Simply after clicking on web services, we can, same details we can give. And how to create variables in post in a Pet Store? There are two ways. First way, we can go to variable section and we can create local variables if we want. How to create? Click on variable, give variable name, give value. No pre, like in Fireflink, there is no initial value or current value, something like that. There is one column only, value. If you want to change it, you can change it. Okay, no extra columns. Okay, and like if we want to give global variables, simply I will click on global variables. I will add variable, I will give variable name, and I will give variable value, and then I will create it. Simple. This is how, that's how we can create variables in post, in Fireflink. Now, how to call variables? How to call variables in Fireflink? Very easy. We were calling variables in Postman by using curly braces. Here we are using what? Dollar sign. Okay. By using dollar sign, we can call variables also. Okay. Now, again, I will come back. And let me go to my dusri script. Let me go to my second script. See guys, there is so many features in Fireflink. If you want to drag these requests, you can drag it also, but I'm not dragging it. Yeah, fine. Now I will go back to my module. Okay, or else I click on test development, and then I will go to GitHub. Okay, my second module that I have added, and then I will open the script of GitHub that I have written here. I will open it, I will click on it, and see for GitHub again how I have performed. I have clicked on web services. The moment I click on web services, this page will open. In this page, we have to fill all the details. I have given request name, method, and then URL by using variables. Then I have given the endpoints, and then raw JSON, and this is the body that I have provided. Now in GitHub, we need authorization. So I will click here and I will select authorization, and then I will give bearer token, and I have created variable, global variable for token also. So I have called that variable by using dollar sign. Then if I want, like I want to pass some validations also. So in Postman, we were going to tests for giving validations. Here we are navigating to assert. Okay, so one by one, here we don't have to write any code because this is, we are doing codeless automation. Okay, simply I will click on verify status code. What status code should we are expecting? What status code we are expecting? 201 I have given. Status message 201 created. This is the status message that we are expecting. Verify response time 1500. It should be less than. Okay, these are the drop downs, guys. See, these are the drop downs. You can use these drop downs. Okay,
now less than 1500. Then after giving all these details in assert and in authorization in body, simply I will click on send, and then see, I will click on send. I will click on send, 201 created. Now if I want to check the assert results, I will click on this request response body drop down and I will go to assert results, and I can see that three of them are passed, like all of them are passed, which I have given for validation. Like this, we can give validations also in Fireflink. We can call variables, we can give authorization, we can give body, so many, like all those things. That same thing we were doing the same thing in Postman, now we have to do the same thing in Fireflink. Is it do you guys have any doubt till here? Any doubt, guys? Any doubt? Everyone, is it clear for everyone? Very easy, no? Fine. Thank you. Okay. Thank you. Now, today we will learn how we can I'll just exit. Fine. Now, we were creating modules, they have names, and writing scripts, doing API testing by using variables and giving validations. These many things we have learned. Now, at last, two things we have learned in Postman, that how we can do request chaining process, how we can do request chaining method, and how we can generate report. Okay, these two things we have learned in Postman. Basically, we have used command prompt for doing command line execution, and we have used command for prompt for generating one report also. Like in command prompt, we have installed one tool. Through that tool, we were generating report for our collections. Okay, but while generating report or while doing command line execution, so many commands that we had to give. Okay, so many commands that we have to give. And so now that is also little bit complex to do. Okay, but in a scriptless automation, just because human efforts should be reduced, so let's learn how we can do command line execution, not command line execution, basically how we can do request chaining process. Okay, or maybe how we can run the whole module that we want to run. Okay, so basically what is request chaining process? That we are passing multiple requests to a server at a time. So let's see how we can perform request chaining method in Fireflink and how we can generate report for the same. Okay, so for doing that, guys, the first step, the first thing that we have to do, I have told you yesterday that click on this configuration, go to run configuration, and then go to environment configuration. From here, please download the client. How many of you have downloaded the client? Whoever is added into the platform. So just asking, how many of you have downloaded the client? My side, whoever has not downloaded, please download it, because without this client you can't do anything. You can't do request chaining method, you can't execute your scripts, you can't execute your scripts, simply. Okay, so let me uninstall it and let me reinstall it for you guys. So one sec, let me uninstall it first. Okay. I will install Fireflink client, and I will download in front of you guys, and I will install also. Okay, so whoever has not downloaded or installed, please look into the steps and follow the steps for downloading and installing the client. Okay. One second.
Fine. Now I will go. See, now I don't have any client or something. One more thing that I want to do is to go. Fine. So now I will just go and I will download the client. Okay. So see guys, how to download the client. Okay. Now, why we are downloading the clients, let's understand first. Okay. Just because we have to do request chaining process. No. Whenever we want to execute scripts, okay, whenever we want to execute the scripts, okay, basically if we are doing automation, okay, here we are doing API automation. So whenever we are doing automation, obviously we are going to write some scripts. So if we want to execute the scripts in Fireflink, we need this client. Okay, this client is something like that. Like everyone has its client server, like WhatsApp has its WhatsApp server, okay, and Instagram has its Instagram server, just like that. Fireflink has its own server, that is Fireflink server, Fireflink client. Okay, so if we want to execute any scripts, okay, that for that reason we have to download client. How to download client? Just go to configuration, go to run configuration, and then go to environment configuration, then click on download client, and then select this Windows and then click on download. Okay, so select click on download client, click on this Windows, and then click on downloads. It will take few time, only 160 MB. okay, only 160 MB, it will take few time to get downloaded. Okay, so why we are using client, guys? Whenever we want to execute the scripts, we need this client to for execution. Okay, first thing. And how exactly it will work? Fireflink will send a request to client, to its server. Server will start executing the request. Server will connect to GitHub server or pet store server, just like Postman. Postman server was connecting with GitHub server and a pet store server and request server and was doing all those operations. Just like that, Fireflink server will also connect with GitHub server and then with server, request server, pet store server, and he will do the operate. Okay, now see. Now, if I want, first of all, what I have to do, see, I got downloaded, like this client is got downloaded, okay, got downloaded. Now, the moment I downloaded the client, I will just double click on it, okay, and then I will install it, okay. One or two times it will ask for permission, I will click on yes, okay, one or two times, see, first time I agree, okay, and install. Maybe one or two time it will ask for permission, or else it will not ask. See, finish. How fast the client loaded and how? Okay, so of this Google web page. Okay, just like that, if we want to generate any other report, any other report for any other application or any other web page, we can do it easily. We can generate one performance report, or we can take a snap and compare between these two images. Okay, just I'm giving you one overview of that. कि जैसे मैंने एक image का capture किया और दूसरे image का capture किया, फिर दोनों को compare करके देखूँगा कि दोनों का जो resolution है, जो फॉन्ट है, ये सब कुछ सेम है कि नहीं, ठीक है, या फिर इमेज है, ये सब कुछ सेम है कि नहीं. मतलब एक ब्राउजर में जैसा वो एप्लीकेशन वर्क कर रहा है, वैसे ही दूसरे ब्राउजर में कर रहा है कि नहीं. तो अगर मैं ऐसा कर रहा हूँ तो मैं यूजर एक्सपीरियंस टेस्टिंग कर रहा हूँ, जिसको कहते हैं यूएक्स टेस्टिंग. तो हम ये भी कर सकते हैं फायरफ्लाई में. ओके, नाउ थर्ड,
कंट्रोल पैनल, ये कंट्रोल पैनल क्या है इसको समझते हैं, ठीक है। फायरफ्लिंग क्लाइंट को जैसे ही हम डाउनलोड और इंस्टॉल करेंगे, हमारे पास ये चार पोर्ट्स आ जाते हैं, ठीक है। सबसे पहला पोर्ट है हमारा एग्जीक्यूशन क्लाइंट मोबाइल। जब भी हम कोई भी एग्जीक्यूशन करते हैं मोबाइल स्क्रिप्ट्स को लेके, हमने एक मोबाइल प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, मोबाइल एप्लीकेशन वाले प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, उसके लिए हमने बहुत सारे स्क्रिप्ट लिखी है, तो ऑब्वियसली भी हम स्क्रिप्ट मोबाइल के लिए लिख रहे हैं तो ये वाला पोर्ट जो है वो एक्टिव होना चाहिए, यानी कि स्टार्ट होना चाहिए, तभी हम कोई भी मोबाइल स्क्रिप्ट्स को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। फर्स्ट थिंग। सेकंड, ये वेब, ठीक है, वेब वाला भी पोर्ट स्टार्ट होना चाहिए अगर आप कोई वेब के लिए और स्क्रिप्ट लिखे और उसको एग्जीक्यूट कर रहे हो। मोबाइल के लिए स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो ये वाला पोर्ट स्टार्ट होना चाहिए, वेब के लिए कर रहे हैं तो ये वाला होना चाहिए। ये सबके लिए अलग अलग पोर्ट्स डिसाइडेड है, ठीक है। अब ये है एग्जीक्यूशन क्लाइंट पोर्ट 8090, ये डेटाबेस का पोर्ट है, बेसिकली फायरफ्लिंग मोंगो डीबी यूज करता है, तो मोंगो डीबी का पोर्ट है, ठीक है। ये भी स्टार्ट होना चाहिए, तभी हम जो भी डेटा यूज किए हैं अपने प्रोजेक्ट में उसको तभी हम फेच कर सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं किए हैं तो फिर ये वाला पोर्ट किसी काम का नहीं, मतलब बेसिकली अगर हम ये सबसे इम्पोर्टेंट पोर्ट है, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट है मोंगो डीबी का पोर्ट, अगर ये स्टार्ट नहीं होगा तो आप काम नहीं कर सकते हो, क्योंकि जो भी आप डेटा एंटर करते हो अपने स्क्रिप्ट्स में वो सारा डेटा स्टोर्ड होता है फायरफ्लिंग पे, ठीक है, फायरफ्लिंग के डेटाबेस पे। मोंगो डीबी डेटाबेस यूज करता है फायरफ्लिंग, तो अगर ये स्टार्ट नहीं होगा तो आप कोई भी स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट कर ही नहीं सकते, ठीक है। और फिर लास्ट में आता है एग्जीक्यूशन रिजल्ट कोर, मतलब जब भी आप अपनी स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करते हो तो या तो वो पास होगी या तो वो फेल होगी, या तो और भी स्टेटस है स्क्रिप्ट वार्निंग, लेकिन ये दो तो मेन है, ठीक है, या तो पास होगी या तो फेल होगी। तो बेसिकली वो जो भी रिजल्ट्स को शो करना है वो सारा कुछ इस पोर्ट्स के थ्रू होगा, ठीक है। तो एट द एंड ऑफ द डे हमने ये समझा कि ये सारे पोर्ट्स अगर स्टार्ट होंगे तभी हम कोई अपनी स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट कर सकते हैं, चाहे वो मोबाइल की हो, चाहे वो वेब की हो, चाहे वो वेब सर्विसेज की हो, ठीक है। तो इसीलिए जब भी हमें कोई स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करना होता है, ठीक है, जब भी हमें कोई स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करना होता है, जैसे मैंने यहाँ पे एक स्क्रिप्ट लिखी है, ठीक है, ये मैंने स्क्रिप्ट लिखी है, तो जब भी ऐसी कोई स्क्रिप्ट को अगर मेरे को एग्जीक्यूट करवाना है तो मेरा क्या स्टार्ट होना चाहिए, ये चारों पोर्ट्स स्टार्ट होने चाहिए, मतलब ये चारों पोर्ट्स में क्या लिखाना चाहिए, स्टॉप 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 स्टॉप। अभी एक ही पोर्ट स्टार्ट हुआ है, दैट इज मोबाइल पोर्ट, ठीक है, अभी इसी में स्टॉप शो हो रहा है। ऐसे ही अगर ये बाकी के तीन पोर्ट्स में भी स्टॉप शो होने लगे तो इसका मतलब कि हमारे चारों पोर्ट्स स्टार्ट हो चुके हैं और अब हम एग्जीक्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जब भी आप लोग अपने चाहे वो करो क्या बोलते हैं रिक्वेस्ट चेनिंग मेथड करो या कोई भी स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट करो तो ये चारों ही पोर्ट्स ओपन होने चाहिए, ठीक है, स्टार्ट होने चाहिए। देखो अभी ये इनिशियलाइजिंग था, अभी वो इनिशियलाइज कर रहा था, ये थोड़ा टाइम लेता है गाइस, तो यू हैव टू वेट फॉर इट, ओके, एटलीस्ट फॉर 5 to 10 minutes, 10 minutes यू हैव टू वेट फॉर इट। सी नाउ इट इज स्टार्टिंग, अब मेरा मोबाइल पोर्ट भी स्टार्ट हुआ, वेब स्टार्ट हुआ है, तो अब मैं ये बाकी दो पोर्ट्स का भी स्टार्ट होने का वेट करूंगा, ठीक है। और ये लास्ट वाला है कॉन्फ़िगरेशन, कि कोई भी ये आप लोग के अभी काम का नहीं है, ठीक है, कि कोई भी सेटिंग्स अगर करनी हो पोर्ट से रिलेटेड तो ये कर सकते हैं। ये हम क्लाइंट्स के लिए एक अलग से सेक्शन दिया गया है, बट बेसिकली हमारा कहाँ तक यूज है, ये पोर्ट्स। तो जब भी हम लोग हमेशा याद रखना सबसे इम्पोर्टेंट थिंग फायरफ्लिंग में, कि जब भी हम लोग को अगर कोई स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करनी होगी तो पहले हमको फायरफ्लिंग क्लाइंट रन करना होगा, रन करने के बाद ये देखना होगा और ये मेक श्योर करना होगा कि ये सारे के सारे ये चारों पोर्ट्स हैं जो वो स्टार्टेड हो। अगर चारों जगह स्टॉप लिखा है तो मतलब चारों स्टार्टेड हो, तो जब चारों पोर्ट्स स्टार्टेड होंगे तभी हम कोई स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ओके गाइस, नाउ आई विल कम बैक टू माय फायरफ्लिंग, ठीक है। एंड मैं स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करता था पोस्टमैन पे, वो कैसे करता था, स्क्रिप्ट या फिर कोई भी कलेक्शन, मैं गया अपने वर्क स्पेस में और मेरे को अगर इस कलेक्शन को रन करना है तो सिंपली मैं व्यू मोर एक्शंस पे क्लिक करूंगा, रन कलेक्शन पे क्लिक कर दूंगा और रन गिटहब यूजिंग ये कलेक्शन को रन कर दूंगा। जैसे ही मैं रन बटन पे क्लिक करता हूं, अब लगातार रिक्वेस्ट जाने लगेगी किसके सर्वर पे,
किसके सर्वर पे जाएगी रिक्वेस्ट? गिटहब के सर्वर पे, पोस्टमैन के सर्वर से गिटहब के सर्वर पे रिक्वेस्ट जाएगी और गिटहब के सर्वर रिस्पॉन्ड देगा। तो कितनी सारी रिक्वेस्ट एक टाइम पे गई, तो हम यहाँ पे रिक्वेस्ट चेनिंग मेथड कर रहे हैं पोस्टमैन में। अब सेम चीज हमें फायरलिंग पे करनी है, तो हम कहाँ जाएंगे? एग्जीक्यूशन में जाएंगे, जहां पे हम सारी अपनी स्क्रिप्ट्स एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। इसीलिए इस सेक्शन का नाम है टेस्ट एग्जीक्यूशन, जहां पे हम सारे अपने जो भी टेस्ट्स हैं, बोलो बेसिकली जो भी हम अपने स्क्रिप्ट्स हैं उनको एग्जीक्यूट करते हैं। अब यहां पे हम क्रिएट करेंगे स्वीट। स्वीट क्या होता है गाइस? टेस्ट सुइट क्या होता है? कलेक्शन ऑफ टेस्ट केसेस। वैसे ही अगर ऑटोमेशन सुइट बना रहे हैं तो कलेक्शन ऑफ ऑटोमेशन स्क्रिप्ट्स, ओके, वी कैन से इट टेस्ट सुइट्स, ओके। नाउ विल क्लिक ऑन स्वीट। जैसे मैं एक स्वीट क्रिएट करूंगा सबसे पहले, ठीक है, तो मैंने स्वीट पे क्लिक किया। अब यहाँ पे मैं स्वीट का नेम दे दूंगा, मैं नेम देता हूँ API Suite, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं? ऑटोमेशन, तो ऑटोमेशन मैं सेलेक्ट कर लूंगा। सेलेक्ट मॉड्यूल स्लैश स्क्रिप्ट, ठीक है। हम ऑटोमेशन सेलेक्ट करने के बाद मॉड्यूल सेलेक्ट करेंगे, जो भी मॉड्यूल को हम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। भाई मैं अपनी ये दोनों मॉड्यूल को इसके एग्जीक्यूट करना चाहता हूं, तो मैंने अपना पूरा मॉड्यूल ही सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। सेलेक्ट बटन पे क्लिक करूंगा, फिर उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके, ये देखो, स्क्रॉल डाउन करके वेरिएबल्स पे क्लिक करूंगा, ठीक है। वेरिएबल्स में मैं कहां से वेरिएबल्स यूज कर रहा हूं? यूज वेरिएबल्स फ्रॉम टेस्ट डेवलपमेंट, ठीक है, यूज वेरिएबल्स फ्रॉम टेस्ट डेवलपमेंट। और दूसरा ऑप्शन है यूज वेरिएबल्स फ्रॉम प्रोजेक्ट एनवायरमेंट वेरिएबल सेट, मतलब कि कस्टमर कभी कभी खुद ही वेरिएबल्स भी प्रोवाइड करता है कि भाई ये डेटा है जिनको आपको वेरिएबल में कन्वर्ट करना है, तो ये रहा पूरा वेरिएबल का सेट, इसको जाके आप अपने प्लेटफॉर्म पे इम्प्लीमेंट कर दो। तो कभी हम ऐसा करते हैं, वो ये चीज़ तभी पॉसिबल है जब आप मेरे कस्टमर हो या फिर आपका कोई कस्टमर हो और आप फायरफ्लिंक यूज़ कर रहे हो, तब ये चीज़ पॉसिबल है। तो उसके लिए ये फीचर दिया गया है, ठीक है। वैसे ही जैसे हम प्रोजेक्ट एनवायरमेंट वेरिएबल्स पे क्लिक किए, फिर ग्लोबल वेरिएबल्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी बोलेंगे कि यूज़ वेरिएबल्स फ्रॉम टेस्ट डेवलपमेंट। सेम, अगर कस्टमर को लगा कि कोई ग्लोबल वेरिएबल का सेट बना के देना चाहिए, तो वो ग्लोबल वेरिएबल का भी सेट बना के प्रोवाइड करेगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल हम वेरिएबल्स कहाँ से यूज कर रहे हैं गाइस? टेस्ट डेवलपमेंट से कर रहे हैं। ये टेस्ट डेवलपमेंट सेक्शन है ना, यहीं पे हम सारे वेरिएबल क्रिएट किए थे, तो वहीं से हम यूज कर रहे हैं। तो बस बता रहे हैं कि यूज वेरिएबल्स फ्रॉम टेस्ट डेवलपमेंट, ठीक है। हमने कोई टेस्ट डेटा यूज नहीं किया, लेकिन फिर भी हम ऐसा अब मैंडेटरी और ऐसा सेक्शन बताना है, तो हम यूज कर लेते हैं यूज टेस्ट डेटा फ्रॉम टेस्ट डेवलपमेंट, ठीक है। अब एग्जीक्यूशन सेटिंग्स, ठीक है, कि एग्जीक्यूशन में एग्जीक्यूशन करते टाइम आपको कौन कौन सी सेटिंग्स चाहिए, कौन से मशीन पे करना है, क्या करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे एनवायरमेंट्स दिए हुए हैं, सिंगल मशीन और मल्टीपल मशीन। आपको इस सुइट को आप अपने ही मशीन पे अगर रन करना हो तो सिंगल मशीन, या फिर आपको इस सुइट पे क्या करना हो, कंपैटिबिलिटी टेस्टिंग मल्टीपल मशीन्स पे रन करना हो, ठीक है, एक से ज़्यादा मशीन्स पे रन करना हो, तब आप ये मल्टीपल मशीन्स ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। ऐसा हम क्यों करते हैं? क्योंकि उस सुइट को हम रन करके देख रहे हैं कि अलग अलग सिस्टम पे रन हो रहा है कि नहीं। दूसरा फायदा सुनना, ठीक है। अगर मैं मान लो, तो प्लीज़ लिसन हियर, वेरी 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 नाइस फीचर विच हैज़ गिवन बाय फायरफ्लिंक, ओके। सपोज मेरी टीम में एक मॉड्यूल है, मैं मॉड्यूल कितने लिया हूँ, एक मॉड्यूल में मैंने 100 स्क्रिप्ट लिखे हैं बढ़िया, एक 15 दिन का 20 दिन का टाइम लिया मैंने, और एक मॉड्यूल के लिए मैंने 100 स्क्रिप्ट लिखे, ठीक है। अब उन 100 स्क्रिप्ट को मेरे को एग्जीक्यूट करना है, तो अगर सिर्फ मैं अपने मशीन पे एग्जीक्यूट करूँगा तो बहुत टाइम लगेगा, करेक्ट। तो मैं ऐसी सिचुएशन में क्या करता हूँ, मल्टीपल मशीन सेलेक्ट करता हूँ, और ठीक है, और अब चाहूँ तो मैं सेम जो स्क्रिप्ट हैं उनको अलग अलग मशीन पे रन कर सकता हूँ। मैं क्या कहने का मतलब है मेरा, जैसे मैंने सौ स्क्रिप्ट लिखी है मैंने, तो एक से लेके 100 स्क्रिप्ट तक मैं दोनों ही मशीन पे रन कर सकता हूँ, ताकि मैं ये देख सकूँ कि मेरे मशीन पे वो स्क्रिप्ट कैसा चल रहा है और मेरे टीम के मशीन पे वो कैसा स्क्रिप्ट चल रहा है, ठीक है। या तो ये चीज़ कर सकते हैं, ठीक है, रन फुल सुइट इन पैरेलल ऑन ऑल मशीन्स, कंपैटिबिलिटी टेस्टिंग के लिए ये चीज़ हम करते हैं, ठीक है। अगर हमें क्विक एग्जीक्यूशन करना है, तो हम अपनी स्क्रिप्ट्स डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूट मतलब
भाई एक से 25 तू एग्जीक्यूट कर, 25 से 50 तू कर, 50 से 75 तू कर, 75 से 100 तू कर, मतलब 25-25 स्क्रिप्ट हर एक मशीन में यूज होगी और चार मशीन उसके लिए मुझे चाहिए। तो मुझे चार मशीन अगर चाहिए है तो मेरे पास कितने पैरेलल रन्स होने चाहिए, चार पैरेलल रन्स होने चाहिए। पैरेलल रन्स का मतलब यही होता है गाइस कि अगर आप कोई स्क्रिप्ट पैरेलली रन कर रहे हो एक से ज़्यादा मशीन्स पे तो उसको हम पैरेलल रन बोलते हैं, ठीक है। और जब मैं आपको फायर फ्लिंग के बारे में बता रहा था तो मैंने बताया होगा कि जब हम लोग फ्री ट्रायल लाइसेंस लेते हैं तो वहाँ पे हमको एक भी पैरेलल रन मिलता नहीं है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा एक पैरेलल रन मिलेगा, एक पैरेलल रन मेरे को प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। वैसे ही जब हम लोग सी प्रोफेशनल लाइसेंस पे स्विच करते हैं, ठीक है, सी प्रोफेशनल लाइसेंस पे स्विच करते हैं तो मैं फायर फ्लिंग से बोल सकता हूँ कि भाई मुझे पैरेलल रन वाला फीचर अच्छा लगा, बहुत ही जल्दी एग्जीक्यूट हो रहा है मेरी स्क्रिप्ट, मेरे टीम बहुत जल्दी काम कर रहा है तो मेरे को और पैरेलल रन दो, तो पर पैरेलल रन के हिसाब से वो चार्ज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हमें कितने पैरेलल रन चाहिए, अगर हम 100 स्क्रिप्ट लिखे हैं और 25-25 स्क्रिप्ट हर एक मशीन में रन हो तो ऑब्वियसली चार मशीन में होगा तो चार पैरेलल रन चाहिए उसके लिए हमें, ठीक है। तो या तो हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं मैन्युअली, ठीक है, मैन्युअली डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं या फिर ऑटोमेटिकली ही मशीन को डिसाइड करने देंगे कि भाई जिसको डिस्ट्रीब्यूट करना है कर लो, ठीक है। लेकिन ये बेनिफिट है मल्टीपल मशीन्स का गाइस कि मल्टीपल मशीन सेलेक्ट करके आप कंपैटिबिलिटी टेस्टिंग कर सकते हो, यानी कि एक ही स्क्रिप्ट को ज़्यादा मशीन्स पे रन कर सकते हो या फिर बहुत ज़्यादा स्क्रिप्ट हैं तो उनको डिवाइड भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये दो एडवांटेज हैं, लेकिन ये चीज तभी हैपन होगी अगर दोनों के ही सिस्टम पे ये क्लाइंट डाउनलोडेड हो और ये क्लाइंट चारों ही चारों, ये देखो स्टार्ट है, स्टॉप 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 शो होना चाहिए, ऐसा ही शो होना चाहिए तभी आप स्क्रिप्ट्स एग्जीक्यूट कर सकते हो, ठीक है। तो ये तभी पॉसिबल है अगर मुझे चार मशीन में पैरेलल रन करना है, पैरेलली स्क्रिप्ट्स रन करना है तो चारों की मशीन में क्लाइंट डाउनलोड होना चाहिए तभी मैं वो चीज कर सकता हूँ, डाउनलोड एंड इंस्टॉल सब कुछ होना चाहिए। अंडरस्टूड गाइस, पैरेलल रन्स के बारे में समझ में आया और ये फीचर के बारे में समझ में आया, सिंगल मशीन मल्टीपल मशीन्स फीचर के बारे में, बहुत ही नाइस, वेरी नाइस फीचर। जस्ट यू ऑल्सो थिंक कि आपको कितने सारे अगर स्क्रिप्ट्स हों तो अपने फ्रेंड से काम करवा सकते हो उसको स्क्रिप्ट डिस्ट्रीब्यूट करके, ठीक है। अंडरस्टूड एवरीवन, अंडरस्टूड अबाउट दिस टॉपिक पैरेलल रन। आई विल टेल यू द सेम टॉपिक इन माय ऑटोमेशन क्लास ऑल्सो, बट आई एम जस्ट गिविंग यू वन क्विक रिकैप और क्विक ओवरव्यू ऑफ दिस फीचर, ठीक है। पैरेलल रन का मतलब यही है। नाउ नेक्स्ट, अब अभी तक मैंने क्या क्या किया है, अभी तक मैंने नेम दिया है, ऑटोमेशन सेलेक्ट किया, मॉड्यूल सेलेक्ट किया, ठीक है, फिर यूज़ वेरिएबल्स फ्रॉम टेस्ट डेवलपमेंट, ग्लोबल वेरिएबल्स में भी जाके यूज़ वेरिएबल्स फ्रॉम टेस्ट डेवलपमेंट, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने टेस्ट डेटा भी टेस्ट डेवलपमेंट वाला यूज़ किया है और एग्जीक्यूशन सेटिंग्स में मैंने मल्टीपल मशीन्स नहीं, मैं सिंगल मशीन, अभी मैं सिर्फ अपनी मशीन पर रन करना चाहता हूं तो इसलिए मैं सिंगल मशीन सेलेक्ट कर लेता हूं, ठीक है। अगर कंपैटिबिलिटी टेस्टिंग करनी होती या फिर डिस्ट्रीब्यूट करना होता स्क्रिप्ट क्विक एग्जीक्यूशन के लिए तो मैं मल्टीपल मशीन्स सेलेक्ट करता, ठीक है। फिलहाल मैं सिंगल मशीन सेलेक्ट करता हूं और क्लिक ऑन सेलेक्ट मशीन, ठीक है, यहाँ पे मेरी मशीन दी हुई है, मैं अपनी मशीन को सिलेक्ट करता हूँ। जब आप लोग डाउनलोड और इंस्टॉल कर लोगे तो आप लोग की भी मशीन यहाँ पे शो होने लगेगी, ठीक है। ये देखो ये जो डिटेल्स है ये ऑलरेडी फीडेड है तो मुझे कुछ नहीं करना है, बस मुझे मशीन को सेलेक्ट कर लेना है। मैंने अपनी मशीन सेलेक्ट कर ली, ठीक है। इम्प्लिसिट वेट एक्सप्लिसिट वेट क्या होता है, ठीक है, वी विल डिस्कस इट इन अवर वेब ऑटोमेशन और हियर ओनली, ओके, आई विल गिव यू लिटिल बिट ओवरव्यू ऑफ दीज टू थिंग, ओके। यू विल बी स्टडिंग द सेम थिंग इन योर सेलेनियम क्लास ऑल्सो अबाउट इम्प्लिसिट वेट एंड एक्सप्लिसिट वेट, बट लेट मी टेल यू लाइक इन हाई लेवल, ओके। जैसे मान लो, बस एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं इसको समझाता हूँ, ठीक है, ये तीनों चीज़ मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ, ठीक है, ये वेट्स, ठीक है, और ये एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ, ठीक है। मान लो कि मुझे, मैं ऑटोमेशन कर रहा हूँ, ठीक है, एक किसी भी टूल के हेल्प से, मैं फायर फ्लिंग के टूल के हेल्प से ही ऑटोमेशन कर रहा हूँ, ठीक है, प्लीज़ समझना एक एग्जाम्पल को। अब मैंने amazon.com ओपन किया, ठीक है, amazon.in ओपन किया, ये मैंने एंटर कर दिया, अब ये तो ओपन हो गया तुरंत ही, मेरे एंटर करने पे तुरंत ओपन हो गया। मान लो मेरा इंटरनेट कनेक्शन सही नहीं होता या अमेजोन का सर्वर स्लो होता तो फिर ये गोल घूमते रहता, करेक्ट, ये गोल घूमते रहता ऐसे, जैसे अभी मैंने अभी ये थोड़े टाइम के लिए घूमा था, रिलोड होते रहता, मतलब
ठीक है, ये लोड होते रहता। अभी तो मेरा इंटरनेट कनेक्शन अच्छा है, सब कुछ सही है, तो ये तुरंत हो गया। अगर ऐसा नहीं होता तो ये गोल घूमते रहता, ठीक है। तो अब जब ये रिलोड हो रहा है और ये पेज शो नहीं हुआ है, तो मेरे टूल को पता ही नहीं चलेगा। अगर मैं अपने टूल को बोलूंगा कि भाई जाके किसी पे क्लिक करो, कूपन्स पे क्लिक करो, लेकिन जब ये पेज ही नहीं आया है, तो मेरा टूल कहाँ पे जाके क्लिक करेगा? समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? कि जब मैं रिलो जब मेरा ये पूरा होम पेज ही रिलोड नहीं हुआ है, तो मेरा टूल कैसे समझेगा? मेरा टूल तो अंधा है, मेरे टूल को तो कुछ दिखता नहीं है, ठीक है। तो मेरे टूल को तो वही दिखेगा जो मैं दिखाऊंगा, जो मैं स्क्रिप्ट लिखूंगा, जो भी मैं एलिमेंट्स डालूंगा, वही दिखेगा उसको। तो मैंने एलिमेंट सब कुछ डाल रखा है, लेकिन जब टूल ये यूआरएल पे जाता है और ये यूआरएल ऐसे ऐसे गोल गोल घूमते रहता है, रिलोड होते रहता है, तो मेरे टूल्स को पता नहीं चल पाएगा कि कहाँ पे कूपन्स का लिंक है, ठीक है। तो वो क्लिक नहीं कर पाएगा। तो ऐसे में मैं टूल को क्या करूंगा, बताऊंगा टूल को कि टूल आप थोड़े इम्प्लिसिट वेट और एक्सप्लिसिट वेट का यूज करो, ठीक है। ये इंटेलिजेंट वेट्स होते हैं गाइस, ठीक है। दीज आर वेरी इंटेलिजेंट वेट्स। ये कैसे इंटेलिजेंट, क्यों इंटेलिजेंट होता है, ठीक है, समझते हैं। क्योंकि इसलिए इंटेलिजेंट होता है कि ये तब तक वेट करेंगे, ठीक है, अगर हमने इम्प्लिसिट वेट प्रोवाइड किया है, तो तब तक वेट करेगा वो जब तक ये पेज पूरा रिलोड ना हो जाए। मतलब कि वो तब तक वेट करेगा, ठीक है, जब तक, अगर ये पेज मेरा 1 सेकंड में ही रिलोड हो गया, मान लो मैंने ये अमेजोन किया क्लिक, amazon.in, अब ये 1 मिनट 1 सेकंड में ही विजिबल हो गया, तो तुरंत जाके क्लिक कर देगा, ठीक है। लेकिन मान लो मैं कोई भी और एप्लीकेशन हो उस पर जा रहा हूँ, अब ये रिलोड होने में टाइम ले रहा है, करेक्ट, ज़्यादा टाइम ले रहा है, ठीक है। यहाँ पे मेरे को कूपन्स वगैरह कुछ भी नहीं दिख रहा है, तो टूल नहीं समझ पाएगा। तो ऐसी कंडीशन में मैं इम्प्लिसिट वेट डालूंगा, ठीक है, कि भाई ले तेरे को जितना टाइम लेना हो, लेकिन 20 सेकंड में देता हूँ, ठीक है, मैं 20 सेकंड देता हूँ। मतलब टूल जो है वो 20 सेकंड तक वेट करेगा वो कूपन वाले फीचर का आने का। अगर कूपन वाला फीचर 1 सेकंड, 2 सेकंड, 3 सेकंड में ही आ गया, तो क्लिक कर देगा, लेकिन 20 सेकंड तक तो वेट करेगा ही करेगा, ठीक है। अब जैसे ये 10 सेकंड में मेरा काम हो गया, ठीक, तुरंत जाके क्लिक कर देगा, अंडरस्टैंडिंग गाइस। लेकिन 20 सेकेंड्स, जो भी जितने भी सेकंड मैं प्रोवाइड करता हूँ, 25, तो अब वो 25 सेकंड तक वेट करेगा, ठीक है, 25 सेकंड तक वेट करेगा। और मतलब वेट करेगा इन द सेंस कि जैसे ही कोई भी वो फीचर आया जिसमें उसको क्लिक करना है, अगर वो 2 सेकंड में भी आ गया तो क्लिक कर देगा, 10 सेकंड में भी आ गया तो क्लिक कर देगा, 15 सेकंड में भी आ जाए क्लिक क्लिक करेगा, 20 सेकंड में भी आएगा तो क्लिक कर देगा। लेकिन अगर 25 सेकंड में आता है और मैंने यहाँ 20 सेकंड डाला हुआ है, तब वो क्लिक नहीं करेगा। तो ये इंटेलिजेंट वेट्स होते हैं, ये तब तक वेट करेंगे जब तक पेज पूरी तरीके से रिलोड ना हो जाए, ठीक है। तो पेज वो तब तक पूरा 20 सेकंड, जितना भी आपने सेकंड्स डाले होंगे, वो उन सेकंड्स तक वेट करेंगे और फिर उसके बाद उस पर क्लिक करेंगे। अगर वो पहले ही ये 20 सेकंड से पहले ही आ जाएगा तो भी क्लिक कर देंगे, लेकिन वो 20 सेकंड तक तो रुकेंगे ही रुकेंगे, ठीक है। और डिले बिटवीन स्टेप्स क्या होता है, सेलेनियम में हम इसे थ्रेड स्लीप बोलते हैं, ठीक है। डिले बिटवीन स्टेप्स क्या होता है कि भाई ये एक स्टेप एग्जीक्यूट करेगा, फिर दूसरे स्टेप में 3 सेकंड वेट लेगा, जो भी जितना भी जैसे मैंने 10 सेकंड डाला है, तो भले ही ये पेज ओपन हो जाए उससे उसको कोई मतलब नहीं है। मेरा काम है 10 सेकंड रुकना, मैं 10 सेकंड रुकूंगा और फिर उसके बाद दूसरा एक्शन करूंगा, ठीक है। मान लो मैंने ये शॉर्ट स्टैक पेज ओपन किया है और इसमें डाला है 10 सेकंड, ठीक है, 10 सेकंड डिले बिटवीन स्टेप्स डाला है, मैंने ये ओपन किया, डिले बिटवीन स्टेप्स 10 सेकंड डाला है। अब ये तो तुरंत ओपन हो गया, इससे मतलब नहीं है उसको, वो 10 सेकंड रुकेगा, ठीक है, गिन के 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, पूरा 10 सेकंड रुकेगा और फिर उसके बाद दूसरा एक्शन करेगा। अब उसका 10 सेकंड रुकना काम है, उतने में वो दिखे नहीं दिखे उससे कोई मतलब नहीं है, वो दिखेगा तो क्लिक कर देगा, नहीं दिखेगा तो स्टेप को फेल कर देगा, ठीक है। तो ये होता है डिले बिटवीन स्टेप्स और इंटेलिजेंट वेट्स का डिफरेंस। गॉट इट गाइज बाई दिस एग्जाम्पल? डिड यू अंडरस्टूड? I'm asking from everyone because this topic you are going to learn in your Selenium class also. Okay, the concept of automation will always remain same. Thus, just these tools will be different. Okay, the concept will always remain same. Okay, understood? Okay, fine. These two are same, slight difference between, we'll cover it in automation class, Dipanjali. If I start telling you about each and everything, then what we will study in automation class. Okay, fine. So
but just an overview I have given. Okay, fine. Now capture screenshot. अगर आपको screenshot capture करवाना हो सभी steps के लिए, या फिर मत करो capture, या फिर तभी capture करो जब ये step failed हो, तो उसके accordingly आप select कर सकते हो. ठीक है, screenshots depend करता है आपके storage पे भी. ठीक है, तो इसीलिए हम अगर हर एक step के लिए करने लगे screenshot तो कितना ज़्यादा storage हो जाएगा हमारा. Correct. फिर एग्जीक्यूशन टर्मिनेशन, मतलब कि स्क्रिप्ट टर्मिनेट हो जाएगी भाई अगर आप ये स्क्रिप्ट एक घंटे से ज़्यादा टाइम लेती है, या फिर इतने मिनट से ज़्यादा, या इतने सेकंड से ज़्यादा टाइम लेती है तो. ठीक है, और ये पूरा का पूरा सूट ही टर्मिनेट हो जाएगा अगर ये इतने घंटे मिनट सेकेंड से ज़्यादा टाइम लेता है. ठीक है, तो वो आपने अपने अकॉर्डिंगली डाल सकते हो. ठीक है, इट डिपेंड्स अपॉन यू, दीज आर मैंडेटरी, सो दैट्स व्हाई ऑलरेडी जीरो इज गिवन ओवर. ओके, एंड नॉट 10 delay between steps, I will give 1. Okay, ये delay between step are nothing but, ठीक है, ये जो हम postman पे देते थे जब हम वो करते थे तो. ये हम postman पे देते थे ना, जब भी हम कोई script ये collection को run करते थे, तो यहाँ पे आप लोग देखे होंगे कितने बार रन करना है वो बताते थे और ये डिले देते थे. ठीक है, ये मिली सेकेंड में रहता था, सेम चीज़ यहाँ पे हम सेकेंड्स में दे रहे हैं. ठीक है, चाहो तो इसको भी मिली सेकेंड में कर दो जैसी मर्जी. ठीक है, तो एक सेकेंड का मैं गैप दे रहा हूँ. ठीक है, तो अब मैं वापस से बताता हूँ कि कितनी चीज़ें मैंने की. ठीक है, मैंने बस स्वीट वाले बटन पर क्लिक किया, स्वीट क्रिएट करने के लिए नेम दिया, ऑटोमेशन सेलेक्ट किया, मॉड्यूल सेलेक्ट किया, वेरिएबल्स कहाँ से सेलेक्ट किए, टेस्ट डेवलपमेंट से, टेस्ट डेटा से ही टेस्ट डेटा सेलेक्ट किया, फिर सिंगल मशीन सेलेक्ट की, मल्टीपल मशीन कर सकते हैं अगर कंपैटिबिलिटी टेस्टिंग या क्विक एग्जीक्यूशन करना हो तो. वेट ऑलरेडी यहाँ पे बाय डिफॉल्ट हुआ है, कोई भी आपको अगर कस्टमाइजेशन करना है तो कर सकते हो आप. और स्क्रीनशॉट के लिए फॉर फील्ड ओनली, यहाँ पे कुछ सेलेक्ट नहीं किया. और लास्ट में ईमेल वाला पार्ट है, तो यहाँ पे ईमेल वाला पार्ट आई गेस सबको पता है कि अगर हमको किसी एक से ज़्यादा पर्सन को भेजना है ईमेल, तो हम उसके लिए जाके यहाँ ईमेल कॉन्फ़िगरेशन में एक ग्रुप बना सकते हैं और उस ग्रुप को यहाँ पे कॉल कर सकते हैं. उस ग्रुप में उन सारे पार्टिसिपेंट्स को ऐड कर देंगे जिनको हमें मेल भेजना है, और उस ग्रुप को हम यहाँ पे कॉल कर सकते हैं. अगर हमें किसी इंडिविजुअल पर्सन को भेजना है तो डायरेक्टली उस इंडिविजुअल पर्सन का मेल आईडी भेज दो. ठीक है, डाल दो. तो यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी फिल कर देता हूँ. ओके, नाउ PDF अटैच करना है कि नहीं, हाँ मैं बोला करना है. और ईमेल नोटिफिकेशन स्वीट एग्जीक्यूशन के स्टार्ट होने पे, ख़त्म होने पे, टर्मिनेट होने पे हमेशा आना चाहिए. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मैं फिल किया एक स्वीट को क्रिएट करते टाइम, और सिंपली मैं क्रिएट बटन पे क्लिक कर दूंगा. अब मैं अगर कोई चीज़ भूल जाता हूँ स्वीट क्रिएट करते टाइम, तो वापस से मैं उसको एडिट क्लिक करके वो प्रीव्यू कर सकता हूँ, देख सकता हूँ, और जो भी अपडेट करना है वो चीज़ अपडेट करके अपडेट बटन पे क्लिक कर सकता हूँ. ओके, सिंपल. नाउ सेकंड, अब यहाँ पे आपको एक्सेस दिख रहा होगा. ठीक है, एक्सेस प्राइवेट या पब्लिक, ये एक्सेस दिख रहा होगा प्राइवेट या पब्लिक. आपको अपने स्वीट को प्राइवेट बनाना तो कर दो प्राइवेट, पब्लिक बनाना तो पब्लिक कर दो. ठीक है, मर्जी है, जो मर्जी है. प्राइवेट बनाओगे तो कोई नहीं देख सकता है, सिर्फ आप देख सकते हो अपने स्वीट को. अगर पब्लिक बनाओगे तो वो सारे लिख सकते हैं जो इस प्रोजेक्ट में एडेड. ठीक है, ये ऑटो रन फील्ड स्क्रिप्ट्स. ठीक है, ऑटो रन फील्ड स्क्रिप्ट्स अगर मैं ऑन करता हूँ तो ऑटोमेटिकली अपने आप वो स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होने लगेगी. ठीक है, ऑटोमेटिकली अपने आप वो स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होने लगेंगी जो फेल्ड है. पास वाली एग्जीक्यूट नहीं होंगी, जो जो स्क्रिप्ट फेल्ड है वो अपने आप एक बार ऑटो रन, सिर्फ एक बार और एग्जीक्यूट होगी अगर वो फेल्ड है. ठीक है, तो ये मैं इसको ऑन कर देता हूँ, तो अगर फेल्ड होगी तो फिर से एक बार वो स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होगी. ठीक है, अगर पास होगी तो फिर ये नहीं होगा एग्जीक्यूट. ओके, अब ये एडिट वाला, और फिर मोर में क्लिक करेंगे तो हम चाहें तो इसको स्केड्यूल डिटेल्स में चेक कर सकते हैं कि कौन बनाया, कब बनाया. स्केड्यूल वाला फीचर क्या है इसको समझते हैं. स्केड्यूल वाला फीचर क्या है, इन द सेंस कि मान लो मेरा कस्टमर चाहता है कि मैं इस स्क्रिप्ट की एग्जीक्यूशन दिवाली के टाइम करूँ. ठीक है, तो मैं अपना नाम दे दूंगा कि ये भाई मैं हूँ, मैं स्केड्यूल किया हूँ इस स्क्रिप्ट को. कुछ अगर मैंने अपना नाम दे दिया, कितने बार ये स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट करना है, एक बार, डेली करना है, वीकली, मंथली, जो भी बताना है करिए, किस डेट पे करना है, दिवाली वाले डेट पे,
इतने टाइम भी बोला था कस्टमर ने तो वो टाइम दे दिया, इस डेट को एक्सपायर हो जाना चाहिए, इस टाइम पे एक्सपायर हो जाना चाहिए। एक मशीन पे करना है कि मल्टीपल मशीन पे करना है, जितने मशीन पे करना है वो बता दिए, और फिर वही टाइम देना हो वो दे दिए, रिजल्ट सेटिंग्स में अगर कैप्चर स्क्रीनशॉट करना है तो वो बता दिए, और एग्जीक्यूशन टर्मिनेशन का भी बता दिए। ठीक है, तो ऐसे करके हम कोई एक स्क्रिप्ट कोई स्वीट भी स्केड्यूल कर सकते हैं। ठीक है, अगर हम बहुत बिजी चल रहे हैं और मेरे को वो स्क्रिप्ट उसी टाइम पे स्केड्यूल करनी है, मतलब एग्जीक्यूट करनी है, तो मैं उस टाइम पे वो स्क्रिप्ट को स्केड्यूल कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये है स्केड्यूल फीचर। और लास्ट डिलीट कर सकते हो आप, और क्लोन, क्लोन मतलब इसी का डुप्लीकेट एक बन जाएगा। ये देखो इसी का एक डुप्लीकेट बन गया। अब इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है, मान लो भाई आपने कोई गलती की हो अपने रियल वाले स्वीट में, ठीक है, चीज़ भूल गए हो या फिर कुछ भी कोई कुछ मिस्टेक, और एक या फिर वैसी ही जो भी आप मॉड्यूल्स डाले हो इस स्वीट में वही मिलते जुलते मॉड्यूल्स आपको दूसरे स्वीट में भी डालना है, तो कौन क्रिएट करे यार, वापस जाओ एक क्लोन कर दो तो सेम कॉपी आ जाएगा, आप जो भी नए वाले स्वीट में मॉडिफिकेशन करना वो करो, ख़त्म। ठीक है, तो ये क्लोन फीचर का इम्पोर्टेंस है कि आपको एक्स्ट्रा वर्क करने की ज़रूरत नहीं है, कि कोई भी ऐसा स्वीट है जो सिमिलर हो दूसरे स्वीट से तो इसका आप क्लोन कर सकते हो, और जो भी अपडेशन नीडेड हो नए वाले स्वीट में तो वो आप अपडेट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। ठीक है, तो ये सारे हम इम्पोर्टेंस समझ रहे हैं इस टेस्ट एग्जीक्यूशन में, इतने सारे फीचर्स हैं उनकी। ठीक है, अब सिंपली मैं क्या करूँगा, मैं इस स्क्रिप्ट को रन करूँगा, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, रन बटन पे क्लिक किया। जैसे ही रन बटन पे क्लिक किया, यहाँ बता रहा है कि भाई यही मशीन है ना जिसमें एग्जीक्यूट करना है, मैं बोला हाँ, मेक द सेटिंग्स एज डिफ़ॉल्ट, इसको सेलेक्ट करना ज़रूरी नहीं है, बस मैं सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, अब सेव एंड रन। लेकिन सेव एंड रन से पहले हमेशा हमको क्या मेक श्योर करना है, अगर हम कोई स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करनी है तो, कि ये चारों पोर्ट्स स्टार्ट होने चाहिए, मतलब ऐसा शो होना चाहिए स्टॉप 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 स्टॉप, तभी हमको एग्जीक्यूट करना है। अब मेरे में चारों पोर्ट्स स्टार्टेड हो, तो मैं सिंपली सेव एंड रन पे क्लिक करूँगा। अभी सबसे पहले ये देखो, सबसे पहले स्टेटस क्या आ रहा है, इनिशियलाइजेशन एग्जीक्यूशन, इनिशियलाइज कर रहा है वो एग्जीक्यूशन कि क्या सीन है। ठीक है, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ। ठीक है, इसको मैं रिफ्रेश किया, अभी भी इनिशियलाइज ही कर रहा है। ओके, विल टेक फ्यू टाइम गाइस। यस, अब दूसरा स्टेटस आप देख रहे हो क्या आ गया है यहाँ पे, अवेटिंग क्लाइंट एक्नॉलेजमेंट। ठीक है, पहले इनिशियलाइज किया वो कि क्या रिक्वेस्ट है भाई, क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं ये एग्जीक्यूट करने के लिए, फिर जब रिक्वेस्ट समझ में आ गई तो फिर अब वो क्लाइंट से एक्नॉलेजमेंट ले रहा है, मतलब क्लाइंट से पूछ रहा है, क्लाइंट से परमिशन ले रहा है इस चीज़ को, इस स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट करने में। जब वो परमिशन ले लेगा तब यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये देखो रनिंग। अब देखो जो एक स्क्रिप्ट था, मतलब बेसिकली यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो क्यों आ गया, क्योंकि यहाँ पे बता दिया कि जो आपकी स्क्रिप्ट है वो फेल्ड हो गई। ठीक है, तो मैंने बताया था ना कि मैंने क्या सेलेक्ट किया था वहाँ पे, ऑटो रन फेल्ड स्क्रिप्ट मैंने सेलेक्ट किया था ना, ऑटो रन फेल्ड स्क्रिप्ट। तो एक स्क्रिप्ट फेल्ड हुई तो ऑटोमेटिकली एक बार और रन हो रहा है। ठीक है, एक बार और रन करके देखिएगा, वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है कि भाई इसको मैं एक बार अपने, ये देखो एक बार कोशिश किया वो, और कोशिश करके जब वो हार गया एकदम ज़िंदगी से कि भाई ये तो पास ही नहीं हो सकती है, तो लास्ट में बता दिया कि भाई ये फेल्ड ही। ठीक है, जस्ट ये चीज़ क्यों हुई गाइस, समझ में आया, क्योंकि मैं यहाँ पे मैंने जब मैं स्क्रिप्ट कोई एग्जीक्यूट या स्वीट क्रिएट किया था, तो मैंने यहाँ पे ऑटो रन फेल्ड स्क्रिप्ट ऑन किया था, इसीलिए वो दो बार रन हुई। और जब भी आपको एग्जीक्यूशन देखना है उस स्क्रिप्ट का, तो कैसे देखोगे, ये स्वीट पे जाओगे और यहाँ पे है एग्जीक्यूशन डैशबोर्ड। जो भी आपने स्क्रिप्ट स्वीट्स एग्जीक्यूट किया है तो आप कहाँ देखोगे, फायरफ्लिंक में एग्जीक्यूशन डैशबोर्ड। तो एग्जीक्यूशन डैशबोर्ड पे मैं क्लिक किया तो यहाँ पे देखोगे आप कि दो, एक दो में से एक स्क्रिप्ट पास है, एक फेल्ड है। ठीक है, तो ऐसे हम क्या एग्जीक्यूशन कर रहे हैं, यानी कि ऐसे हम रिक्वेस्ट चेनिंग प्रोसेस, रिक्वेस्ट चेनिंग मैथड कर रहे हैं किसमें, फायरफ्लिंक। ठीक है, यहाँ पे आप रिजल्ट भी देख सकते हो, जो भी रिजल्ट आया है
ठीक है, कि क्या फेल्ड हुआ है देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या फेल्ड हुआ है, गिटहब की कोई स्क्रिप्ट फेल्ड हुई है, एग्जीक्यूट नहीं हुई है। ठीक है, उसको भी आप देख सकते हो कि क्या फेल्ड हुआ है। ये देखो, ये रिपोजिटरी क्रिएट कर दिया, फेच कर लिया, अपडेट कर दिया, लेकिन डिलीट नहीं कर पाया वो। ठीक है, अब डिलीट क्यों नहीं कर पाया ये पता नहीं, डिलीट रेपो फेल टू एग्जीक्यूट। ठीक है, कुछ प्रॉब्लम की वजह से, वन सेक, किसे तो कुछ डाला ही नहीं है। ओके, हाँ तो अभी ये जैसे मेरा ये एक स्टेप फेल हो गया। ठीक है, तो इसे मैं और क्लैरिटी से एग्जीक्यूशन डैशबोर्ड पे Let it be, I will do it later. Fine. So, ऐसे हम मतलब basically अभी हम समझ रहे हैं कि कैसे हम execute. मैंने एक suite create किया, run किया, save and run. Save and run जैसे ही करता हूँ मैं, plus automatically ये वाले section पे navigate कर जाता हूँ. ठीक है, execution dashboard पे. यहाँ पे हम देखते हैं अपनी सारे scripts को execute होते हुए. मैंने auto run failed script हुआ की click. ठीक है, वो वाला टॉगल बटन ऑन किया था, इसी वजह से यहाँ पे दो बार एग्जीक्यूशन हुआ। ठीक है, एक स्क्रिप्ट पास हो गई, एक फेल्ड हो गई। अब ऐसे हम करते हैं एग्जीक्यूशन। ठीक है, तो ऐसे हमने रिक्वेस्ट चेनिंग मेथड या फिर एग्जीक्यूशन किया स्क्रिप्ट्स का, ठीक है, स्वीट्स का फायरफ्लिंग में। अगर हमें रिपोर्ट जनरेट करना है तो क्या करना पड़ेगा गाइस, सी वेरी सिंपल, मैं जाता हूँ यहाँ पे डाउनलोड लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, ये भी डाउनलोड, ये भी रिपोर्ट डाउनलोड कर लेता हूँ, ये लो ये भी क्लिक कर दिया। तो बस सिंपल क्लिक से मैं कोई भी रिपोर्ट डाउनलोड कर सकता हूँ। ठीक है, उसके एग्जीक्यूशन होने के बाद मैं देख सकता हूँ उस रिपोर्ट में कि कौन सी पास है, कौन सी फेल है, और ये रिपोर्ट मैं अपने एग्जीक्यूटिव को, अपने सीनियर को वो कर सकता हूँ, मेल कर सकता हूँ, या फिर मैंने अपनी मेल आई डी दी हुई, मैंने अपनी मेल आई डी दी हुई। ठीक है, तो लेट्स सी, am I getting, dekho start notification, this email is to you, inform you that api suite execute has been started on this time. theek hai, fir iske baad jab start hua tha, do bar hua tha, dono bar mere paas mail aaya. theek hai, complete hone ke baad bhi mail aaya aur ek attachment aa gaya. theek hai, attachment add ho gaya. to aise hi aap log apna mail dal ke apne mein dekh sakte hain, kuch bhi ye sab ye sari cheeze perform kar sakte hain. to humne fireflame mein guys kya kya sikha, हमने सबसे स्टार्टिंग से सबसे पहले हमने लॉगिन जैसे ही किए, सबको एपीआई में काम करना है, प्रोजेक्ट क्रिएट करना सीखा, यूजर्स रोल्स के बारे में सीखा, प्रिविलेजेस सुपर एडमिन, एडमिन, यूजर, और कैसे उनके रोल्स डिसाइडेड हैं वो चीज़ सीखी। फिर लाइसेंस वाले पार्ट में देखा कि कैसे हमको स्विच अगर करना हो लाइसेंस, ठीक है, और प्रोफेशनल लाइसेंस होता है, लाइसेंस प्लान्स होते हैं, ठीक है, वो चीज़ थोड़ा बहुत समझा। प्रोजेक्ट्स में हमने क्या, हम किसी इंडिविजुअल, ये ऑल प्रोजेक्ट लेवल था, जैसे मैं क्लिक किया अब ये मैं इंडिविजुअल प्रोजेक्ट लेवल पे आ गया। ठीक है, ये इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स हैं। ठीक है, तो हमारा हम एपीआई प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, डायरेक्टली टेस्ट डेवलपमेंट पे लैंड किए थे, यहाँ पे हम मॉड्यूल्स क्रिएट किए और सब मॉड्यूल्स क्रिएट करके स्क्रिप्ट्स ऐड किए। ठीक है, और फिर उसके बाद हमने वेब सर्विसेज की, तो बेसिकली हमने वेब सर्विसेज की, वेब सर्विस पे क्लिक करें, जैसे ही वेब सर्विस पे क्लिक करेंगे तो ये सारी डिटेल्स हमको फिल करनी होगी, जो भी डिटेल्स हम दे रहे हैं वो सारी डिटेल्स हमको फिल करनी होगी। और बेसिकली यहाँ पे हम गिटहब में भी देखते हैं, गिटहब के लिए हम जब स्क्रिप्ट क्रिएट किए थे, सारी डिटेल्स हमको फिल करनी रहती है। ठीक है, कौन सी डिटेल्स, रिक्वेस्ट नेम, एचटीटीपी मेथड, URL, वेरिएबल्स यहाँ पे जाके बना सकते हैं, डॉलर साइज से कॉल करते हैं, एंड पॉइंट्स देते हैं, ये पूरा बॉडी देते हैं। ठीक है, और ऑथराइजेशन देना हो तो ऑथराइजेशन में जाके ऑथराइजेशन देते हैं, फिर एजल्ट जो कि हमको टेस्ट बोलते हैं पोस्टमैन में, यहाँ पे हम एजल्ट बोलते हैं, एजल्ट दे सकते हैं। ठीक है, और फिर लास्ट में उनके रिजल्ट भी चेक कर सकते हैं, एजल्ट रिजल्ट। ठीक है, देन आफ्टर डूइंग दीज मैनी थिंग्स वी हैव लर्न हाउ वी कैन डू रिक्वेस्ट चेनिंग मैथड, हाउ वी कैन एग्जीक्यूट द स्क्रिप्ट वॉट वी वॉन्ट।
ओके इस स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट कैसे किए, सिंपली एक ट्वीट क्रिएट किए, ट्वीट क्रिएट करते टाइम हमने सारी वो डिटेल्स दी ट्वीट क्रिएट करने के लिए, क्या क्या डिटेल्स थी वो, नेम ठीक है, ऑटोमेशन, मॉड्यूल्स, वेरिएबल सेलेक्ट किया हमने टेस्ट डेवलपमेंट से, टेस्ट डेटा से सेलेक्ट, टेस्ट डेटा भी हमने सेलेक्ट किया टेस्ट डेवलपमेंट से, एग्जीक्यूशन सेटिंग्स में हमने सिंगल मशीन दी, ठीक है, एग्जीक्यूशन सेटिंग्स में हमने सिंगल मशीन दी, मल्टीपल मशीन हम तब देते हैं जब हमें कंपैटिबिलिटी टेस्टिंग या क्विक एग्जीक्यूशन करना और बहुत बड़ा मॉड्यूल हो तब, और ईमेल में हमने अपनी ईमेल आईडी दी। तो इतनी सारी डिटेल्स देने के बाद हमने स्वीट क्रिएट किया और सिंपली स्वीट को रन कर दिया। वो एक बार और पूछेगा सेव एंड रन, जैसे ही हम रन करेंगे, लेकिन रन करने से पहले हमें मेक श्योर करना पड़ेगा कि हमने क्लाइंट को डाउनलोड और इंस्टॉल किया है और ये चारों ही पोर्ट्स स्टार्ट होने चाहिए। अगर ये चारों पोर्ट्स स्टार्ट है, ठीक है, हमने डाउनलोड इंस्टॉल कर लिया और चारों पोर्ट्स स्टार्ट हैं, इसका मतलब अब हम एग्जीक्यूशन कर सकते हैं। तो ये चारों स्टार्ट थे, मैंने सिंपली रन किया, पहला स्टेटस आया इनिशियलाइज हुआ ये, फिर अवेटिंग क्लाइंट एक्नॉलेजमेंट, फिर एट लास्ट रनिंग, रन होने के बाद बता दिया कि पास है कि फेल, ठीक है। तो ऐसे हमने एग्जीक्यूशन किया फायर फ्लिंग पे, और फिर उसके बाद हमने रिपोर्ट कैसे डाउनलोड करी, किसी भी स्वीट पे चले जाओ, स्वीट पे भी क्लिक किया, अगर हमको एग्जीक्यूशन देखनी तो कहाँ देखेंगे, एग्जीक्यूशन डैशबोर्ड पे, ठीक है, यहाँ पे हमने एग्जीक्यूशन देखा और यहाँ से हम रिपोर्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। और ऑटोमेटिकली एक हम देखें कि हमारे पास यहाँ पे रिपोर्ट आ चुकी है क्योंकि हमने अपनी मेल आईडी दी हुई। अंडरस्टूड गाइस हाउ वी कैन डू रिक्वेस्ट चेनिंग मैथड एंड हाउ वी कैन जनरेट रिपोर्ट इन फायर फ्लिंग, please tell me, have you understood everyone or do you want me to repeat or something? Everyone, I'm asking from everyone, do you understand? Please respond, last time, yes, I'm asking for guys to respond. Everyone understood? Fine. Oh, fine. So now, now after this session only I will make sure that all of you are added to the platform, so all of you have to create modules by your names, do API testing, and then do request chaining method, generate a report, enter your mail ID. That will be fun, guys. Please do this practice, okay, in your home. That's all, in your home please do this practice and make sure that you are generating report, that you are able to generate report, and you are able to do all this operation that I have done. Okay, facing any problem, facing anything, please let me know, I will help you out. This is my job, this is my duty, I will do it. Okay, if you're facing any issue, any problem, any queries, please reach out to me, I will solve your issue. Okay, so that's all about Firefly also, like not all about Firefly, that's all about web services in Firefly. I will add you can here. Okay, how to raise defects. This topic, I guess, I have told in my manual testing class. And if I have not told, then we will cover this topic in automation class, Asif. Okay, it is not related to API. So we will cover in automation class. Okay, yes, I will add you to Ashutosh. Don't worry, I will just reach out to these people. Ashutosh, Diksha, Edwin, Monu, Rahul, Dipanjali, and Pankaj. Okay, fine. Now. So this is all about, guys, about Firefly of how to do web services in Firefly. Okay, so we studied two, like we have covered two things. Okay, I will rectify, Sutosh, don't worry. Two things we have studied in Firefly: how to do manual testing in Firefly and how to do API testing in Firefly. I guess many of you also know how to raise defects in Firefly. Still, if you don't know, we will cover all the remaining things in our automation class. In our automation class, when we will start automation, next week I will be in Noida. Okay, so not from next week. I will discuss with management. I will let you know from when I am going to start my automation batch. Probably from Tuesday, I have decided to start one more manual batch. Okay, so if anyone interested and if anyone has not attended my manual project batch, please attend it. Okay, from Tuesday I'm planning, from Tuesday I will start one manual project batch. Okay, and after completing that manual project batch, immediately I will start my automation batch. My automation batch probably can be start at the first week of December or at the last week of November.
Okay, that's all. Okay, Akriti is also not able to log in. Fine, I will have your name also. Okay, so that's all, guys. So this will be our last day for this batch. And yes, because we have studied all those things in Postman as a manual API test engineer, and same thing we have studied in Fireflink also.